खानों को लेके, बदनीयती को खाने के लेके, लालच को लेके, खाने को लेके आदमी कितना सेल्फ सेंटर्ड और सेल्फिश हो जाता है, वो मैंने बड़ी मैं जिस सोसाइटी में रहता हूँ वहाँ से लेके, मैं एक मिडिल क्लास सोसाइटी में हूँ का आदमी हूँ, लेकिन मैंने लोअर क्लास में भी देखा सेम, मिडिल क्लास में भी देखा सेम, और मैंने हायर मतलब अपर क्लास में भी देखा। तो मैंने देखा अगर खाने की टेबल पे आप आ गए हैं या बुफे में आप आ गए हैं तो धक्का तो हर जगह खाना है आपको। मेरी समझ में नहीं आता कि धक्का क्यों लगता है और तलाश क्यों होती है इतनी डोंगों में चीज़ों की। क्या तलाश करते हैं? जो सामने हो वो ले लो, लेकिन तलाश बहुत होती है। और ये दुनिया एक नेमत खाना बन गई है। और नेमत क्या होती है? उसका नाम नेमत खाना होता था, लेकिन जो गरीब आदमी के यहाँ का नेमत खाना वो उसके लिए भी नेमत खाना ही था, लेकिन गरीब आदमी के नेमत खाने में तो रूखी रोटी या चटनी रखी होती थी। ये बड़ी बात थी कि वो भी उसके लिए नेमत थी। और एक बड़े आदमी के यहाँ जो है वो वहाँ पे शाही तोस्त और बिरयानी भी रखी हो सकती थी, लेकिन बात ये है कि उस जगह को नेमत खाना ही कहा जाता था। उसको उसमें जो भी रखी है तो वो नेमत है। फिर पूरा किचन, और किचन को लेके जो पॉजिटिवनेस है, जो लस्ट है, बहुत ही अपील करती हैं। नदियाँ समंदर नहीं करते। समंदर के आगे खड़ा हुआ तो बेकरां तसव्वुर नहीं होता, एक अनंत का सा तसव्वुर, लामहदूद कोई चीज़ है, उसके आगे बड़ा छोटा महसूस किया हमने अपने आप को। और नदी के साथ एक मानवीय सा संबंध। फिर जब ये भारतीय संस्कृति में जिस तरह नदियों के बारे में बात है, उससे मैं बड़ा इम्प्रेस हुआ। इतना इम्प्रेस हुआ, एक तो उसमें उर्दू में हफीज़ बनारसी की और नज़ीर बनारसी की कितनी नज़में गंगा जमुना के ऊपर है। एक नदी बरेली की जिससे मुझे बड़ा प्यार था, वो था शंखा। तो याद है शंखा? रबड़ फैक्ट्री जाने से पहले वो नदी पड़ती थी, अब तो वो ऊपर जाके वो फ्लाईओवर सा बन गया तो नज़र नहीं आती। पतली सी नदी है वो, लेकिन क्या उम्दा नदी थी साहब वो शंखा। छोटी, उसका पानी बड़ा साफ था। नकटिया, बैगुल, और ये कि किले की नदी, उसका जिक्र इस नाविल मैं अपने हर नाविल में कहीं ना कहीं जो है वो बरेली की किसी नदी का नाम ले आता हूँ। मतलब कभी तो किले की नदी, कभी नकटिया, कभी शंखा। दिजोड़ा, वो जो दो जोड़े, वो जिसको आम ज़बान में लोग ढकरा बकरा कह रहे हैं, वो मीरगंज वाली